वेलकम बैक टू व्हाट आई ईट इन अ डे 2 आउट ऑफ 15। सुबह की शुरुआत मेरी हुई बहुत सारी वेजीज काटने से, उसका उत्पम बनाया था। फिर उसके बाद मैं अपने बेटे को लेके पार्क चली गई थी। उसके बाद घर आके इतनी गर्मी थी तो किसी को एप्पी फिज़, किसी ने एप्पी फिज़ पी, किसी ने चाय पी। फिर उसके बाद इवनिंग में मैं अपने घर वापस आ गई थी अपनी मौसी के यहाँ से। घर आते ही मैंने बीटरूट कांजी बनाई, जो कि मेरे हस्बैंड बहुत दिनों से मुझे बोल रहे थे बनाने के लिए। उसके बाद रात के खाने के लिए मैंने दाल चावल बनाई। और ये देखो, ये इसको बहुत अच्छा लगता है जब भी मैं कुकिंग करती हूँ तो ये मेरी गोद में आ जाता है देखने के लिए। तो इसे गोद में लेते लेते ही मैंने दाल बनाई और चावल बनाई। तो यही था हमारा आज का डिनर। आज का दिन बहुत लाइट रखा क्योंकि कल बहुत हैवी खा लिया था।